हाय गाइस एंड वेलकम टू माय चैनल अगेन। सो थंबनेल से आपको पता चल गया होगा कि ये वीडियो होने वाला है कैबिन क्रू के सैलरी के रिलेटेड। बिकॉज ये ना बहुत डाउटफुल सा टॉपिक रहता है। बहुत लोगों को ऐसा लगता है कैबिन क्रू लैक्स में कमाते हैं और बहुत लोगों को ऐसा लगता है कैबिन क्रू कुछ भी नहीं कमाते। सो ये वीडियो में मैं मेरा पर्सनल सैलरी स्ट्रक्चर आपको बताऊंगी कि कैबिन क्रू की सैलरी कौन से बेसिस पे कैलकुलेट होती है, कौन से फैक्टर्स उसमें इंक्लूड होते हैं। सो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना बिकॉज उसमें बहुत सारे कैलकुलेशंस आएंगे जो आपको एग्जैक्ट कैबिन क्रू की सैलरी समझने में बहुत हेल्प करेंगे। तो अगर आप बनना चाहते हैं कैबिन क्रू, सो वॉच दिस वीडियो टिल द एंड। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम विल जस्ट स्टार्ट द वीडियो। तो यस, बहुत सारे लोगों को ऑलरेडी पता होगा कैबिन क्रू की सैलरी कैसे डिवाइड होके आती है। जिनको नहीं पता है, फर्स्ट होती है आपकी बेसिक सैलरी, देन आपका फ्लाइंग अलाउंस एंड देन आपका लेओवर अलाउंस। तो ये तीन फैक्टर से आपकी सैलरी कैलकुलेट होगी और वो अमाउंट आपको एंड ऑफ द मंथ मिलेगा। बेसिक सैलरी में अगर आप फ्रेशर है और मैं भी फ्रेशर हूँ तो हमारी जो सैलरी है बेसिक सैलरी वो सेम रहेगी सबकी। आई विल बी नॉट टॉकिंग अबाउट एक्सपीरियंस कैबिन क्रू, हम सिर्फ फ्रेशर्स की बात करेंगे। तो अगर मेरी बेसिक सैलरी है 20,000 रुपीज, वो एक मेरा फिक्स्ड पे है। अगर मैं मंथ में कुछ भी फ्लाई नहीं कर रही हूँ तो भी मुझे वो उतना अमाउंट 20,000 रुपीज एट द एंड ऑफ द मंथ मिलेगा। उसके बाद आता है हमारा फ्लाइंग अलाउंस। तो इसमें बहुत सारे कैलकुलेशंस है। जस्ट एक्सक्यूज मी इफ आई एम लुकिंग डाउन बिकॉज आई हैव रोट डाउन ऑल द कैलकुलेशन ऑन माय नोटपैड। तो फ्लाइंग अलाउंस में आई बी टॉकिंग अबाउट माई कंपनी ओनली। तो कंपनी मुझे 4 स्लैब्स देती है। अगर मैंने 0 to 40 आवर्स फ्लाई किया है तो मुझे पर आवर का अमाउंट डिफरेंट मिलेगा। अगर मैंने 40 to 70 आवर्स फ्लाई किया है तो मुझे पर आवर का अमाउंट डिफरेंट मिलेगा। सेम 70 to 90 एंड देन 90 प्लस। तो हम एग्जाम्पल के लिए एक आई मीन कैलकुलेशन के लिए एग्जाम्पल लेके चलेंगे कि मैंने मंथ में 90 आवर्स फ्लाई किया है तो मुझे कितना अमाउंट मिल सकता है एज अ सैलरी। तो फर्स्ट 40 आवर्स तक का कंपनी आपको देती है 375 रुपीज पर आवर। सो 375 इंटू 40 विल बिकम 15,000 रुपीज। उसके बाद अगर आप 40 आवर्स के आगे फ्लाई करते हैं, अबव 40 आवर्स फ्लाई करते हैं, तो आप सेकेंड स्लैब में आ जाते हैं विच इज 40 to 70 का स्लैब। तो उसमें कंपनी आपको देती है 450 रुपीज पर आवर। तो 450 इंटू 30 आपका बन जाता है 13,500 रुपीज। अगर आप 70 के ऊपर फ्लाई कर रहे हैं तो आप आ जाते हैं थर्ड स्लैब में विच इज योर 70 to 90 का स्लैब। तो उसमें कंपनी आपको पे करती है 560 रुपीज पर आवर टू 90 आवर्स। तो 560 इंटू 20 आपका हो जाता है 11,200 रुपीज। तो अगर मैं बात करूं कि मैंने 90 घंटा फ्लाई किया है तो मुझे बेसिक सैलरी 20,000 मिलेगी। उसके बाद 40 आवर्स तक का 15,000 रुपीज प्लस 70 आवर्स तक का 13,500 रुपीज एंड उसके बाद 70 to 90 आवर्स का 11,200 रुपीज। तो ये सब ऐड करके मेरी मंथली सैलरी हो जाएगी 59,700 रुपीज, जो मुझे आईएनआर में मिलेगी एट द एंड ऑफ द मंथ। ये डिपेंड रहेगा कि आपने कितने घंटे फ्लाई किया है। अगर आपने कम फ्लाई किया है तो उसके हिसाब से कैलकुलेशन होगा, अगर आपने ज्यादा फ्लाई किया है तो उसके हिसाब से आपकी सैलरी आपको ज्यादा मिलेगी। उसके बाद आता है लेओवर अलाउंस। इसमें बहुत सारे लूपहोल्स है बिकॉज इसमें अगर आप कोई इंटरनेशनल एयरलाइन में काम कर रहे हैं तो ऑफकोर्स आप इंटरनेशनल लेओवर करते हैं एंड डोमेस्टिक लेओवर भी करते हैं। अगर आप फ्रेशर है और मैं भी फ्रेशर हूँ, आपने कोई लेओवर नहीं किया है और मैंने लेओवर किया है, तो ऑफकोर्स मुझे लेओवर का पैसा प्लस मेरा फ्लाइंग अलाउंस दोनों मिलेगा और आपको सिर्फ फ्लाइंग अलाउंस का ही पैसा मिलेगा। इसलिए कोई भी कैबिन क्रू की सैलरी फिक्स नहीं रहती है। इवन वी आर अ फ्रेशर, सब लोग एक ही पोस्ट पे है, फिर भी सबको अलग अलग सैलरी मिल सकती है। तो लेबर अलाउंस में हम एक एग्जांपल लेके चलेंगे। तो फॉर कैलकुलेशन विल टेक माय एग्जांपल। अगर मैं कोई यूएस फ्लाइट कर रही हूँ तो फ्रॉम बॉम्बे, तो यूएस एक लंबा फ्लाइट है, 16-17 घंटे का फ्लाइट है। तो यूएस में हमें कंपनी 2 दिन का लेओवर देती है, तो उसके लिए कंपनी हमें पे करती है 250 रुपीज पर लेओवर। 250 के ऊपर ही पे करते हैं बट विल टेक अ राउंड फिगर फॉर द कैलकुलेशन, $250, नॉट रुपीज, $250। तो $250 पर लेवर। तो मैंने ऐसे 3 यूएस फ्लाइट किए अगर इन अ मंथ, तो 250 इंटू 3 मेरा हो जाता है आई थिंक $750। तो मेरा आईएनआर का हो गया 59,700 प्लस
$750। So $750 अगर आप INR में कैलकुलेट करते हैं, सो इट विल बिकम समथिंग 64,000 रुपीज। सो 64,000 आपको लियोर अलाउंस मिलेगा। सो अगर आप दोनों को ऐड करते हैं, 59,700 प्लस 64,000 रुपीज, तो कुछ 1,23,000 आपका अमाउंट बन जाता है। तो ये आपकी हो गई टोटल सैलरी, आपका बेसिक, आपका फ्लाइंग अलाउंस प्लस आपका ले ओवर अलाउंस। इससे ज्यादा अगर आप ले ओवर करते हैं तो उसका पैसा भी आपको ऐड होके आएगा। अगर आप 90 आवर्स के प्लस फ्लाई करते हैं, हमने अभी तक 90 आवर्स का कैलकुलेशन किया है, अगर आप 90 आवर्स के प्लस करते हैं तो आपकी सैलरी और बढ़ सकती है। लेकिन अगर आप कम करते हैं फ्लाइंग, तब कोर्स आपकी सैलरी और कम आएगी। तो इसलिए कैबिन क्रू की सैलरी कभी फिक्स नहीं रहती है। अगर आप फ्रेशर है, मैं भी फ्रेशर हूँ, लेकिन फिर भी मैं आपसे ज्यादा कमा सकती हूँ या आप मेरे से ज्यादा कमा सकते हैं। ये टोटली डिपेंड करता है कि आप कितना फ्लाई कर रहे हैं, आप कितना ले ओवर कर रहे हैं, आपको कितना ऑफ मिल रहा है। ये आप ये आपका हो गया 3 फैक्टर्स का सैलरी। इसके अलावा भी कंपनी आपको बहुत सारे अलाउंस देती है। अगर आप कोई एयरपोर्ट स्टैंड बाय कर रहे हैं तो उसका पैसा आपको अलग से मिलता है, आपको ग्रूमिंग अलाउंस अलग से मिलता है जो 3,000 4,000 रुपीज होता है। तो वो हम कैलकुलेट नहीं करेंगे, हम बेसिक थिंग्स कैलकुलेट करेंगे। तो ऐसी आपकी सैलरी कैलकुलेट होती है। तो अगर आप कैबिन क्रू बनना चाहते हैं तो आपको ये सब फैक्टर्स दिमाग में रख के चलने पड़ेंगे। अगर आपका कोई फिक्स फिक्स कोई EMI है या कुछ है, तो आपको एक फिक्स सैलरी नहीं आएगी एट द एंड ऑफ द मंथ। तो आपको वो एडजस्ट उस हिसाब से करना पड़ेगा। So this is all for this video. I hope this video was helpful for you. And if it is, please do like, share, and subscribe to my channel. And just let me know what topic you want me to do for the next video. Till then, please take care and bye.